بسم الله الرحمن الرحيم. آفها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے. کاف ہا یا عین صاد. ورنن ہے اس دیالوتا کا جو تیرے رب نے اپنے بندے زکریا پر درشائی تھی جبکہ اس نے اپنے رب کو چپکے چپکے پکارا. اس نے نویدن کیا، اے پالنہار، میری ہڈیاں تک گھل گئی ہیں اور سر بڑھاپے سے بھڑک اٹھا ہے. اے پالنہار، میں کبھی تجھ سے دعا مانگ کر اسفل نہیں رہا. مجھے اپنے پیچھے اپنے بھائی بندھوؤں کی برائیوں کا ڈر ہے اور میری بیوی بانجھ ہے. تو مجھے اپنے وشیش انگرہ سے ایک اتراधिकारी پردان کر دے جو میرا اتراधिकारी بھی ہو اور یعقوب کے کل کا بھی اتراधिकारी ہو، اور اے پالنہار، اس کو ایک پری انسان بنا. یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی لم نجعل له من قبل سمیا قال رب انا یکون لی غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. جواب دیا گیا، اے زکریا، ہم تجھے ایک لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہوگا. ہم نے اس نام کا کوئی آدمی اس سے پہلے پیدا نہیں کیا. نویدن کیا، پالنہار، بھلا میرے یہاں کیسے بیٹا ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ ہے اور میں بوڑھا ہو کر سوکھ چکا ہوں؟ جواب ملا، ایسا ہی ہوگا. تیرا رب کہتا ہے کہ یہ تو میرے لیے ایک تنک سی بات ہے، آخر اس سے پہلے میں تجھے پیدا کر چکا ہوں جبکہ تو کوئی چیز نہ تھا. زکریا نے کہا، پالنہار، میرے لیے کوئی نشانی نشچت کر دے. کہا، تیرے لیے نشانی یہ ہے کہ تو لگاتار 3 دن لوگوں سے بات نہ کر سکے، اتہ وہ محراب سے نکل کر اپنی قوم کے لوگوں کے سامنے آیا اور اس نے اشارے سے ان کو آدیش دیا کہ صبح اور شام تسبیح کرو. یا یحییٰ خذ الکتاب بقوة وآتیناہ الحکم صبیا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. اے یحییٰ، کتاب کو مضبوط تھام لے. ہم نے اسے بچپن ہی میں نرنے شکتی پردان کی اور اپنی اور سے اس کو ونمرتا اور پویترتا پردان کی، اور وہ بڑا پرہیزگار اور اپنے ماں باپ کا حق پہچاننے والا تھا. وہ جابر یعنی سرکش نہ تھا اور نہ اوگیاکاری.
सलाम उस पर जिस दिन की वो पैदा हुआ और जिस दिन वो मरे और जिस दिन वो जिंदा करके उठाया जाए। واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا। और ऐ नबी, इस किताब में मरियम का हाल बयान करो जबकि वो अपने लोगों से अलग होकर पूर्व की ओर एकांतवासी हो गई थी और पर्दा डालकर उनसे छिप बैठी थी। इस हालत में हमने उसके पास अपनी एक आत्मा को अर्थात फरिश्ते को भेजा और वो उसके सामने एक पूरे इंसान के रूप में प्रकट हो गया। मरियम यकायक बोल उठी कि अगर तू अल्लाह से डरने वाला कोई आदमी है तो मैं तुझसे रहम करने वाले अल्लाह की पनाह मांगती हूं। उसने कहा, मैं तो तेरे रब का भेजा हुआ हूं और इसलिए भेजा गया हूं कि तुझे एक पवित्र लड़का दूं। मरियम ने कहा, मेरे यहां कैसे लड़का होगा जबकि मुझे किसी मर्द ने छुआ तक नहीं है और मैं कोई बदकार औरत नहीं हूं। फरिश्ते ने कहा, ऐसा ही होगा, तेरा रब कहता है कि ऐसा करना मेरे लिए बहुत आसान है और हम ये इसलिए करेंगे कि उस लड़के को लोगों के लिए एक निशानी बनाएं और अपनी ओर से एक दयालुता, और ये काम होकर रहना है। فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا। मरियम को गर्भ रह गया और वो उस गर्भ को लिए हुए एक दूर के स्थान पर चली गई। फिर प्रसव पीड़ा ने उसे एक खजूर के पेड़ के नीचे पहुंचा दिया। वो कहने लगी, क्या ही अच्छा होता कि मैं इससे पहले ही मर जाती और मेरा नामो निशान न रहता। फरिश्ते ने पायती से उसको पुकार कर कहा, गम न कर, तेरे रब ने तेरे नीचे एक स्रोत बहा दिया है और तू तनिक इस पेड़ के तने को हिला, तेरे ऊपर रस भरी ताजा खजूरें टपक पड़ेंगी, अतः तू खा और पी और अपनी आंखें ठंडी कर। फिर अगर कोई आदमी तुझे दिखाई दे तो उससे कह दे कि मैंने रहमान यानी करुणामय के लिए रोजे की मन्नत मानी है, इसलिए आज मैं किसी से न बोलूंगी। فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا
كما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. फिर वो उस बच्चे को लिए हुए अपनी कौम में आई। लोग कहने लगे, ए मरियम, ये तो तूने बड़ा पाप कर डाला। ए हारून की बहन, न तेरा बाप कोई बुरा आदमी था और न तेरी मां ही कोई बदकार औरत थी। मरियम ने बच्चे की ओर इशारा कर दिया। लोगों ने कहा, हम इससे क्या बात करें जो पालने में पड़ा हुआ एक बच्चा है। बच्चा बोल उठा, मैं अल्लाह का बंदा हूं, उसने मुझे किताब दी और नबी बनाया और बरकत वाला किया। जहां भी मैं रहूं और नमाज और जकात की पाबंदी का हुक्म दिया जब तक मैं जिंदा रहूं, और अपनी मां का हक अदा करने वाला बनाया और मुझको जालिम और अत्याचारी नहीं बनाया। सलाम है मुझ पर जबकि मैं पैदा हुआ और जबकि मैं मरूं और जबकि जिंदा करके उठाया जाऊं। ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إن ये है मरियम का बेटा ईसा, और ये है उसके बारे में सच्ची बात जिसमें लोग शक कर रहे हैं। अल्लाह का ये काम नहीं कि वो किसी को अपना बेटा बनाए। वो पवित्र जात है। वो जब किसी बात का निर्णय करता है तो कहता है कि हो जा, और बस वो हो जाती है। और ईसा ने कहा था कि अल्लाह मेरा रब भी है और तुम्हारा रब भी, अतः तुम उसी की बंदगी करो, यही सीधा मार्ग है। मगर फिर विभिन्न गिरोह परस्पर विभेद करने लगे, अतः जिन लोगों ने इनकार किया उनके लिए वो समय बड़ी तबाही का होगा जबकि वे एक बड़ा दिन देखेंगे। जब वे हमारे सामने हाजिर होंगे उस दिन तो उनके कान भी खूब सुन रहे होंगे और उनकी आंखें भी खूब देखती होंगी, मगर आज ये जालिम खुली गुमराही में पड़े हुए हैं। ऐ नबी, इस हालत में जबकि ये लोग बेसुध हैं और ईमान नहीं ला रहे हैं, उन्हें उस दिन से डरा दो जबकि फैसला कर दिया जाएगा और पछतावे के सिवा कोई उपाय न होगा। आखिरकार हम ही जमीन और उसकी सारी चीजों के वारिस होंगे और सब हमारी ही ओर पलटाए जाएंगे। واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. और इस किताब में इब्राहिम का किस्सा बयान करो। बेशक वो एक सच्चा इंसान और एक नबी था।
इन्हें तनिक उस अवसर की याद दिलाओ जबकि उसने अपने बाप से कहा कि अब्बा जान, आप क्यों उन चीजों की उपासना करते हैं जो न सुनती हैं, न देखती हैं और न आपका कोई काम बना सकती हैं। अब्बा जान, मेरे पास एक ऐसा ज्ञान आया है जो आपके पास नहीं आया। आप मेरे पीछे चलें, मैं आपको सीधा मार्ग बताऊंगा। अब्बा जान, आप शैतान की बंदगी न करें। शैतान तो रहमान अर्थात करुणामय का अवज्ञाकारी है। अब्बा जान, मुझे डर है कि कहीं आप रहमान यानी करुणामय के अजाब में ग्रस्त न हो जाएं और शैतान के साथी बनकर रहें। واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. باپ نے کہا، ابراہیم، کیا تو میرے اپاسیوں سے پھر گیا ہے؟ اگر تو باز نہ آیا तो मैं तुझे संगसार यानी पत्थर से मारकर काम तमाम कर दूंगा। बस तू हमेशा के लिए मुझसे अलग हो जा। इब्राहिम ने कहा, सलाम है आपको। मैं अपने रब से दुआ करूंगा कि आपको माफ कर दे। मेरा रब मुझ पर बड़ा मेहरबान है। मैं आप लोगों को भी छोड़ता हूं और उन हस्तियों को भी जिन्हें आप लोग अल्लाह को छोड़कर पुकारा करते हैं। मैं तो अपने रब ही को पुकारूंगा। उम्मीद है कि मैं अपने रब को पुकार कर नामुराद न रहूंगा। तो जब वो उन लोगों से और अल्लाह के अतिरिक्त उनके अन्य उपास्यों से जुदा हो गया तो हमने उसको इसहाक और याकूब जैसी औलाद दी और हर एक को नबी बनाया और उन पर अपनी दयालुता दर्शाई और उनको सच्ची ख्याति प्रदान की। واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا और चर्चा करो इस किताब में मूसा की। वो एक चुना हुआ व्यक्ति था और रसूल नबी था। हमने उसको तूर की दाहिनी ओर से पुकारा और रहस्य की बातचीत से उसको सामीप्य प्रदान किया और अपनी दयालुता से उसके भाई हारून को नबी बनाकर उसे सहायक के रूप में दिया। और इस किताब में इस्माइल की चर्चा करो। वो वादे का सच्चा था और रसूल नबी था।
वह अपने घर वालों को नमाज और जकात का हुक्म देता था और अपने रब की दृष्टि में एक पसंदीदा इंसान था। और इस किताब में इदरीस की चर्चा करो, वह एक सत्यवादी मनुष्य और एक नबी था और उसे हमने उच्च स्थान पर उठाया था। ये वे पैगंबर हैं जो अल्लाह के कृपा पात्र हुए आदम की संतान में से और उन लोगों की नस्ल से जिन्हें हमने नूह के साथ नाव में सवार किया था और इब्राहीम की नस्ल से और इसराइल की नस्ल से, और ये उन लोगों में से थे जिनको हमने मार्ग दिखाया और चुन लिया। उनका हाल ये था कि जब रहमान यानी करुणामय की आयतें उनको सुनाई जाती तो रोते हुए सजदे में गिर जाते थे। خلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا। फिर उनके बाद वे बुरे लोग उनके उत्तराधिकारी हुए जिन्होंने नमाज को गवाया और मन की इच्छाओं के पीछे चले, अतः करीब है कि गुमराही के परिणाम का उन्हें सामना करना पड़े। अलबत्ता जो तौबा कर लें और ईमान ले आएं और अच्छा काम करें वे जन्नत में प्रवेश करेंगे और उनका तनिक भी हक मारा न जाएगा। उनके लिए हमेशा रहने वाली जन्नतें हैं जिनका रहमान यानी करुणा मैंने अपने बंदों से परोक्षतः वादा कर रखा है और निश्चय ही ये वादा पूरा होकर रहना है। वहां वे कोई व्यर्थ बात न सुनेंगे, जो कुछ भी सुनेंगे ठीक ही सुनेंगे, और उनकी रोजी उन्हें निरंतर सुबह और शाम मिलती रहेगी। यह है वो जन्नत जिसका वारिस हम अपने बंदों में से उसको बनाएंगे जो संयमी यानी परहेजगार रहा है। ए नबी, हम तुम्हारे रब की आज्ञा के बिना नहीं उतरा करते। जो कुछ हमारे आगे है और जो कुछ पीछे है और जो कुछ उसके बीच है, हर चीज का मालिक वही है और तुम्हारा रब भूलने वाला नहीं है। वो रब है आसमानों का और जमीन का और उन सारी चीजों का जो आसमानों और जमीन के बीच में है। अतः तुम उसकी बंदगी करो और उसी की बंदगी पर जमे रहो। क्या है कोई हस्ती तुम्हारे ज्ञान में उसके समकक्ष। سوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك
ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. इंसान कहता है, क्या वास्तव में जब मैं मर चुकूंगा तो फिर जिंदा करके निकाल लाया जाऊंगा? क्या इंसान को याद नहीं आता कि हम पहले उसको पैदा कर चुके हैं जबकि वो कुछ भी ना था? तेरे रब की कसम, हम जरूर इन सब को और इनके साथ शैतानों को भी घेर लाएंगे, फिर जहन्नम के चारों ओर लाकर इन्हें घुटनों के बल गिरा देंगे, फिर हर गिरोह में से हर उस व्यक्ति को छांट लेंगे जो रहमान यानी करुणामय के मुकाबले में ज्यादा सरकश बना हुआ था. फिर ये हम जानते हैं कि उनमें से कौन सबसे बढ़कर जहन्नम में झोंके जाने के योग्य है. तुम में से कोई ऐसा नहीं है जिसे जहन्नम पर पहुंचना न हो. ये तो एक निश्चित बात है जिसे पूरा करना तेरे रब के जिम्मे है. फिर हम उन लोगों को बचा लेंगे जो संसार में डर रखने वाले थे और जालिमों को उसी में गिरा हुआ छोड़ देंगे. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئَا. إن لوگوں کو جب ہماری کھلی آیتیں سنائی جاتی ہیں तो इनकार करने वाले ईमान लाने वालों से कहते हैं, बताओ हम दोनों गिरोहों में से कौन अच्छी हालत में है और किसकी मजलिसें ज्यादा शानदार हैं? हालांकि इनसे पहले हम कितनी ही ऐसी कौमों को तबाह कर चुके हैं जो इनसे ज्यादा सरो सामान रखती थीं और जाहिरी शान चौकत में इनसे बड़ी हुई थीं. كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. इनसे कहो, जो व्यक्ति गुमराही में ग्रस्त होता है उसे रहमान ढील दिया करता है, यहां तक कि जब ऐसे लोग वो चीज देख लेते हैं जिसका उनसे वादा किया गया है, चाहे वो अल्लाह का अजाब हो या कयामत की घड़ी, तब उन्हें मालूम हो जाता है कि किसका हाल खराब है और किसका जत्था कमजोर. इसके विपरीत जो लोग सीधा मार्ग अपनाते हैं, अल्लाह उनको सीधा मार्ग चलने के सिलसिले में उन्नति प्रदान करता है और बाकी रह जाने वाली नेकियां ही तेरे रब के निकट कर्म फल और परिणाम की दृष्टि से उत्तम हैं. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. फिर तूने देखा उस व्यक्ति को जो हमारी आयतों को मानने से इनकार करता है और कहता है
कि मुझे तो धन और संतान दी ही जाती रहेगी। क्या उसे गैब का पता चल गया है या उसने रहमान यानी करुणामय से कोई प्रतिज्ञा करा ली है? हरगिज नहीं। जो कुछ ये बकता है उसे हम लिख लेंगे और इसके लिए सजा में और ज्यादा इजाफा करेंगे। जिस सरो सामान और सेना की ये बात कर रहा है वो सब हमारे पास रह जाएगी और ये अकेला हमारे सामने हाजिर होगा। इन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर अपने कुछ उपास्य यानी पूज्य प्रभु बना रखे हैं कि वे इनके पृष्ठपोषक होंगे। कोई पृष्ठपोषक ना होगा। वे सब इनकी उपासना का इनकार करेंगे और उल्टे इनके विरोधी बन जाएंगे। क्या तुम देखते नहीं कि हमने सत्य का इनकार करने वालों पर शैतानों को छोड़ रखा है जो उन्हें खूब खूब सत्य के विरोध पर उकसा रहे हैं? अच्छा, तो अब इन पर अजाब उतारने के लिए विकल न हो। हम इनके दिन गिन रहे हैं। वो दिन आने वाला है जब डर रखने वाले लोगों को हम मेहमानों की तरह रहमान यानी करुणामय की सेवा में पेश करेंगे और अपराधियों को प्यासे जानवरों की तरह जहन्नम की ओर हांक ले जाएंगे। उस समय लोग कोई सिफारिश न ला सकेंगे सिवाय उसके जिसने रहमान यानी करुणामय के यहां से परवाना हासिल कर लिया हो। وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ वे कहते हैं कि रहमान यानी करुणामय ने किसी को बेटा बनाया है। बड़ी ही अनर्गल बात है जो तुम लोग घड़ लाए हो। करीब है कि आसमान फट पड़े, जमीन फट जाए और पहाड़ गिर जाएं इस बात पर कि लोगों ने रहमान यानी करुणामय के लिए संतान होने का दावा किया। रहमान यानी करुणामय की प्रतिष्ठा के प्रतिकूल है कि वो किसी को अपना बेटा बनाए। जमीन और आसमानों में जो भी हैं सब उसकी सेवा में बंदों की हैसियत से पेश होने वाले हैं। सबको वो अपने घेरे में लिए हुए है और उसने उनको गिन रखा है। सब कयामत के दिन अकेले अकेले उसके सामने हाजिर होंगे। यकीनन जो लोग ईमान ले आए हैं और अच्छे काम कर रहे हैं जल्द ही रहमान यानी करुणामय उनके लिए दिलों में मोहब्बत पैदा कर देगा। अतः ए नबी, इस वाणी को हमने सरल करके तुम्हारी भाषा में इसीलिए उतारा है कि तुम परहेजगारों को खुशखबरी दे दो और हठधर्म लोगों को डरा दो। इनसे पहले हम कितनी ही कौमों को तबाह कर चुके हैं, फिर आज कहीं तुम उनका निशान पाते हो या उनकी भनक भी कहीं सुनाई देती है?